आजकल के मोहब्बत का आलम कुछ यूं है कि आजकल के मोहब्बत का आलम कुछ यूं है कि दिमाग वालों से अक्सर दिल वाले हार जाया करते हैं। कौन कहता है मोहब्बत बर्बाद करती है? कौन कहता है मोहब्बत बर्बाद करती है? अरे निभाने वाला मिल जाए तो दुनिया याद करती है। अपने दिल की बात उनसे कह भी नहीं सकते, बिना कहे भी जी नहीं सकते। ऐ खुदा ऐसी तकदीर बनाओ कि ऐ खुदा ऐसी तकदीर बनाओ कि वो खुद आकर हमसे गए कि हम आपके बिना जी नहीं सकते।